हेलो भाई, कैसे हैं आप सब? भाई हमारे पास एक रिमोट आई थी, इसके अंदर क्या होता है, गाड़ी के अंदर इंजन साउंड आता है, कुछ ज़्यादा ही होता है, मतलब टैक्सी का साउंड आता है। बट अगर इसका ट्रैफिक चेक करें, टैक्सी की जो क्लियरेंस होता है 8 और 18 तो होता है एकदम ओके था, कोई दिक्कत नहीं है। बट फिर हमने गाड़ी खोली इसकी, जब इसकी हमने केम निकाली, मैंने गाड़ी ये इसका हमने केम खोली, तो यहाँ से आप देख सकते हो केम कटी हुई है यहाँ से, इस पोर्शन से देख रहे हो आपको वीडियो में, आपको दिख रहा है, ये देखो ये केम का पोर्शन है, कटा हुआ है यहाँ से। तो भाई इसके लिए हम इसकी नई केम इंस्टॉल कर रहे हैं और इसकी एमआरपी ये आपके सामने है, और दिखा तो आपको नई केम निकाल दी है। ये आपकी नई कैम है, देखो कोई निशान नहीं, कैम एकदम प्लेन एकदम। और ये आप पुरानी देख सकते हो, आपको दिख रहा होगा वीडियो में क्लियर एकदम। यहाँ से कटी हुई है कैम, इस पोर्शन से यहाँ से। तो गाइस कभी गाड़ी के अंदर साउंड आया तो पहले टाइमिंग चेक कर लो, उसका टाइमिंग चेक कर लो, और उसका जो नहीं होता इशू तो इसकी बचती है कैम। एक बार कैम भी चेक कर लीजिए, कैम को देख करता हूँ, कैम ना बचने वगैरह कैम भी कट जाती है इसकी। बाकी जो होता है उसका आपका हेड बचता है। तो गाइस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बाय।